ढोल नगाड़े बज रहे थे। भारी संख्या में लोगों की भीड़ मौजूद थी। कैमरा उस मंच पर लगे थे जिसमें मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव बैठे थे। लेकिन इस सबके बीच भी सीएम के बगल में बैठे चित्रकूट विधायक सो गए। सिक्योरिटी ने उन्हें देखकर फौरन कान में मानो कहा, उठ जाइए। इतना सुनते ही वह सावधान हो गए और उनकी नींद फुर्र हो गई। इसका एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। दरअसल चित्रकूट में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन